प्रदूषण में रहने, बाहर का कुछ खा लेने या फिर कुछ ठंडा खा लेने से हमें गले में खराश की शिकायत होने लगती है। ये गले में खराश कब खांसी का रूप ले लेती है पता ही नहीं चलता। आज हम कफ वाली खांसी का इलाज कैसे दूर किया जाए इसके बारे में बात करेंगे। विटामिन ए और विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर, थायमीन, कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस और मैग्नीशियम से भरपूर अनानास अपने बेहतरीन गुणों के लिए जाना जाता है। कफ वाली खांसी के इलाज करने में यह बहुत ही असरदार होता है, यानी अनानास खांसी के लिए बहुत लाभदायक होता है। अनानास के रस में मौजूद ब्रोमेलैन खांसी, श्वसन तंत्र में सूजन और नाक श्लेष्म को कम किया जाता है। इसके लिए आप एक कप अनानास का जूस लीजिए और उसमें थोड़ा शहद मिलाइए, फिर उसमें एक चुटकी नमक और एक चुटकी काली मिर्च मिलाइए, फिर इसे दवा के रूप में रख दीजिए। एक बार में आप इसका 1/4 हिस्सा पी लीजिए। इसके अलावा शहद, गिलोय का जूस, कफ वाली खांसी का उपयोग है अदरक, यानी अदरक, गिलोय का जूस और शहद भी कफ वाली खांसी के लिए बहुत फायदेमंद होती है। साथ में इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इस चीज़ को आयुर्वेद ने प्रूव कर चुका है। तो आप भी अगर कफ वाली खांसी से परेशान हैं तो आप भी ये उपाय जरूर कर सकते हैं। क्योरियन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट। Subscribe and press the bell icon for latest updates.